एक नदी में बोट से जा रही महिला अचानक एक अंडा पानी में फेंक देती है। अंडा बहते बहते लहरों के साथ आगे बढ़ता है और आखिरकार एक हंस के पास जा पहुंचता है। हंस अंडे को देखकर दया करता है। वह नदी किनारे एक बड़ा सा घोंसला बनाता है और अंडे को उसमें रखकर पूरी लगन से उसका ख्याल रखने लगता है। दिन बीतते हैं, महीने गुजरते हैं और देखते देखते 1 साल निकल जाता है। एक दिन अंडा फूटता है और उसमें से एक चमकता हुआ फीनिक्स पक्षी का बच्चा बाहर निकलता है। हंस उसे अपने बच्चों की तरह पालने लगता है, लेकिन एक दिन फीनिक्स से गलती हो जाती है। उसके कारण हंस के घर में आग लग जाती है। देखते ही देखते घोंसला और आसपास सब कुछ जलकर राख हो जाता है। राख के बीच खड़ा हंस अपने उजड़े घर को देखता है और चुपचाप रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।